اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم میں بحثیت وزیر اعظم نہیں بحثیت ایک شہری کے آپ کے پاس یہاں حاضر ہوا اور مسجد کے منتظمین کو یاد ہوگا کہ یہ رمضان سے پہلے ہم یہاں پر سب حاضر ہوئے تھے کہ مسجد کے اندر کس طرح سے جو ہے یہ جماعت جو ہے وہ کروائی جا سکے اور خاص طور پر جمعہ کا اہتمام. میں چار پانچ منٹ پر اپنی بات کو ختم کر پاؤں گا. بڑی یہاں مدلل باتیں کی گئیں جو ہم سب کی رہنمائی کا باعث ہے. گزارش یہ ہے کہ میری بڑی تکرار رہتی رہی ہے وہ جو ہوتی ہے نا اس پر گفتگو اپنا اس پہ وہ جو ویڈیو لنک پر جہاں وزیر اعظم صاحب بھی باقی وزراء اعلیٰ بھی باقی لوگ یہ جب یہ حکومت پاکستان نے فیصلہ کیا کہ ہم یہ کنسٹرکشن کا کام کھولیں گے تو میں نے کہا پھر اب مسجد بھی کھلے گی. یہ ممکن نہیں ہے کہ تین اور پانچ آدمیوں کی پابندی عائد کی جائے. اور سورہ بقرہ میں جو ہے کہ میں اپنے آپ کو ان ظالموں میں شمار نہیں کروا سکتا کہ جو اللہ کے گھر کو بند کریں لوگوں کے لیے. یہ ممکن نہیں تھا میرے لیے. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو ابھی باتیں بیان کی گئیں ان کو مد نظر رکھتے ہوئے یہ اللہ کے گھر میں جو ہم عبادت کرتے ہیں اللہ بھی ہمیں معاف بھی کر سکتا ہے اس بارے میں. ابھی یہاں سورہ یونس کی آیت نمبر 98 کا حوالہ دیا گیا. میں نے وزیر اعظم صاحب سے بھی کہا, صدر صاحب سے بھی کہا پاکستان کا کہ آپ سعودی عرب کے بادشاہ کو یہ کہیں آپ لوگ اور جتنے بھی مسلمان حکومتوں کے سربراہ ہیں وہ پہلے خانہ کعبہ جائیں, اللہ کے حضور پیش ہوں ادھر. اسی حوالے سے اس کے جو ابھی یہ بات کی گئی سورہ یونس کی کہ وہاں پیش ہوں, اللہ سے معافی مانگیں اور پھر وہاں سے وہ رسول اللہ کے پاس تشریف لے جائیے. میں نہیں کہتا, یہ اللہ نے کہا قرآن میں کہ جاؤ اپنے رسول سے اپنے لیے دعا کرواؤ اور میں رحم کرنے والا ہوں. اب بات یہ ہے کہ بدقسمتی کے ساتھ یہ نئے نئے فلسفے آ گئے. میں نے اس دن بھی وزیر اعظم پاکستان کو کہا کہ آپ اور جو لوگ یہ گفتگو کرتے میں سے لڑیں گے یہ کافرانہ گفتگو نہ کیا کریں. میں نے لفظ استعمال کیا کافرانہ گفتگو نہ کیا کریں آپ. یہی گفتگو میں نے ان سے کہا کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے ساتھ نمرود کی تھی اور پھر نمرود کا اثر دیکھا تھا آپ نے کیا ہوگا. میں کہا آپ نہیں لڑ سکتے, ہم نہیں لڑ سکتے اسے, یہ بن جانب اللہ ہے. یہ وہ ساری نشانیاں موجود ہیں اس کے اندر جو قرآن میں, جو رسول اللہ نے اپنی زبان مبارک سے بیان کی ہیں, حدیث کی شکل میں آپ کے میرے پاس موجود ہیں. وہ تمام نشانیاں اس کے اندر موجود ہیں. اللہ کا ناراض ہے ہم سے. میں نے اس نے کہا ان سے وزیر اعظم, میں نے کہا مجھ جیسے بدبخت لوگ بھی آج ملک کے وزیر اعظم ہیں, پتہ نہیں ہم سے کیا کیا اللہ کے مخلوق کے حوالے سے زیادتیاں ہوئی ہیں. اس لیے میں نے ان سے کہا تھا کہ اللہ سے معافی مانگیں, رسول اللہ کے پاس جائیں, سفارش کروائیں اللہ میاں سے. اب یہ ہے کہ اگر کچھ سنے تو اس میں خیر ہے اس کے اندر. اب بات یہ ہے کہ میں تھوڑی سی گفتگو آپ سے کرنا چاہتا ہوں. یہ روزے دیکھیں, یہ گاڑی ہے نا, میں چھوٹی سی مثال دیتا ہوں. اس نے لکھا جی 200 2000
लीटर के किलोमीटर चलने में इसका तेल बदलाया जाता है, इसको ग्रीस किया जाता है, इसको भी यही समझ लेना। 11 महीने के बाद हमने अपनी फिर इसलाह करनी, अपनी रूहानी ईमान के हवाले से और सेहत के हवाले से, सारी चीज़ें इसके अंदर मौजूद हैं। अगले 11 महीने के लिए यानी अपने आप को बेहतर भी आगे कर सकते हैं। तो गुजारिश यह करना चाहता हूँ कि मकसद यही था कि इसका मुंतकी बन जाए। मैं थोड़ा सा मैं को आलम नहीं हूँ, मैं डरता रहता हूँ कि कोई ऐसी बात मुँह से न निकल जाए जो कल मेरे लिए भी अजाब बने और बाकी लोगों के सुनने वालों के लिए भी। इसमें जो है ये नफल का स्वाब 70 गुना भी, इसका भी तस्करा मौजूद है, सारी चीज़ें मौजूद हैं और रसूलल्लाह की हयात की शक्ल में आप हर एक चीज़ हमारे पास मौजूद है इसके अंदर। अब बात यह है कि देखें ना, रमज़ान में करते क्या हम, इसी महीने में हमने मुनाफा कमाना नाजायज़, क्या हो गया हम लोगों को? ऊपर से एक अजाब आया हुआ अल्लाह की तरफ से जिससे हम गुजर रहे हैं, आज इस तरह बैठे हुए हम, लेकिन यह कि फिर भी हम हराम के जराए से जो है ये पैसा कमाना चाहते हैं, फिर कहते हैं कि अल्लाह मियां पर मेहरबानी करे। कैसे करेगा मुझे आप बताइए, कोई सूरत बताएं कि जिसमें अल्लाह ताला पर मेहरबानी कर दे। यानी पूरा जो है हमने ये जो बाजार बंद रहे इसको हमने रमजान में पूरा कर रहे। मैं आपसे अर्ज करूं कि मैं इस्लामाबाद था, मैं हमने उसको कहा कि वो चाहिए, वो हमें को कहा ये दे दो वो जो थर्मामीटर है जो वो इलेक्ट्रॉनिक सा। मैं और मेरे मिनिस्टर कादरी साहब बैठे थे और भी 2-3 अशखास और भी कश्मीर हाउस, तो उसने कहा कि बात हुई जो सप्लाई, उसने कहा 1 लाख, हमने समझा ये 10 के कहता है 1 लाख, आप पता है इसकी असल कीमत 2200 रुपया। उसने कहा नहीं, 1 2200 रुपये की चीज, उसने कहा 1 लाख में। फिर हम कहते हैं कि हमारी इससे जान छूटेगी, इस तरह नहीं छूटती, ये बिल्कुल बिल्कुल आप ये समझ जाइए बात मेरी, इस तरह अल्लाह मियाँ नहीं छोड़ेगा हमें। आपने पढ़ा ना जिसको वो, फिर उसने कौम को गर किया, उठा उठा कर मारा, फिर अपना माफ ही कर दिया। आपको और मुझे एक सबकत हासिल है दूसरी उम्मतों पर के रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत में से। अल्लाह मियाँ आप हमारे लिए बड़ा मेहरबान और शफीक है हमारे लिए बवजह रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के, इसलिए आपसे गुजारिश करना चाहता हूँ कि ये ख्याल कर। अमेरिका के सदर ने कहा मैं $3 खरब का जो मैं इसलिए तैयार किया मैं ईरान पर मारूंगा, आज मुंह के बल पड़ा हुआ। जितने भी इस्तेमारी कुवतें हैं इसको दुनिया के अंदर मौजूद है जो आपका और मेरा खून चूसती हैं, वो मशरक में हो या मगरब में हो, नाम लिए बगैर सारे का सारे अल्लाह की गिरफ्त में है इस वक्त। उनको समझ नहीं आ रहा कि क्या करें। आपने देखा कि कितना बेबस है आज इंसान। मैं तो सुबह रोज ही दुआ करता हूँ, अल्लाह मियाँ तू ही हकीम है, तू ही तबीब है, तू ही हमें इससे देगा, कोई सूरत नहीं है। और फिर वो जब होगा तो मिन जालम उसके होगा कि इसका इलाज दरियाफ्त हो जाए। ये बात याद रखें, किसी का कोई कमाल नहीं है कोई साइंस कह दें जी फलाने मुल्क ने कर लिया फलाने ने कर लिया, ये शैतानी काम है, ये ना करें, ये दावे नहीं करने चाहिए। मईशत तबाह बर्बाद हो गई है, ये देखें ना आप क्या हो रहा है। अच्छा, मैंने जो आपसे गुजारिश करना चाहता था कि मैंने इससे पहले उलमाए कराम को 2 दफ़ा बुलाया, मैं मस्जिद के बारे में क्यों फिक्रमंद था? आपको याद है पिछले साल वो जो एक जुलूस निकलता, हमारा जिस्म हमारी मर्जी, करें ना मर्जी अपनी, आपके हाथ में है जिस्म आपका, निशानी आ गई ना, हमारा जिस्म हमारी मर्जी है।
करें ना मर्दी दराज। एक बदबख्त वो बुढ़ा क्यूसेट उधर था कराची पौने 2 करोड़ का शहर है, किसी ने उसके खिलाफ कोई मुकदमा नहीं किया। उसने कहा कि इस मुल्क के अंदर जो बुनियादी जो खराबी फसाद है वो निकाह है। उसने कहा ये निकाह होता ही नहीं था, ये अंग्रेज लेकर आए इधर। उसने कहा यह है खराबी की जड़। हम यहां आप हजरात बैठे हैं कि ये निकाह है कब से, अव्वलीन जब इंसान की तख्लीक हुई है उसी दिन से ये अल्लाह मियां ने कर दिया। अर्ज में आपसे करना चाहता था मैं इसलिए कि ये कि बीमारी अगर जोर पकड़ जाए तो क्या कर रहे हैं लोगों ने अल्लाह के घर की तरफ इशारा करना है कि इधर से आइए। ये देखा नहीं बड़ा जोर है, ये जो गली है नीचे इधर नए मखलूक भी बैठी है पता नहीं है ख्वाहिश साहब, ये जो सुबहदार फरोज खान वाला मकान है छप्पे शाह की गली जो अंदर जाती है, हैं अगर निकलना हुआ तो वहीं से निकलेगा। डी साहब बैठे हैं इनको, उससे भी मैंने कल भी ये बात कही, उसकी तरफ कोई नहीं बात करता कि बाजार में जो मदीने मार्केट में भीड़ भाड़ है इस पर कोई नहीं बात करता। इस मस्जिद के बारे में उंगली रखी जाती है कि इधर से रोज टीवी पर होता है मस्जिद मस्जिद मस्जिद, डॉक्टर भी पीले करते हैं फलां भी पीले करते हैं। वो भाई हो सकता है मेरा हमारा ईमान है ये, हो क्या सकता हमारा ईमान है ये कि इस अल्लाह के घर से ही हमारी बख्शिश का सामान पैदा हो सकता है, बशर्ते कि जो कहा उसने जिस तरीके से कहा वो तरीका इख्तियार करे। तो इसलिए ये मैं आपसे कहना चाहता हूँ कि ये जो है ये इस्तग़फ़ार करें, गड़गड़ा कर दिल से अल्लाह से माफ़ करने वाला है। मैंने फिर आपसे अर्ज़ किया ना कि हमारे पास जो एक हमें जो सबकत है हम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत में से, अब वो जब हम अल्लाह मियाँ से शिकवा भी करते हैं, ये चिश्ती साहब मुझे लेकर दिया ये, मैं जब कहता हूँ या अल्लाह मेरा हाल देख, हुक्म होता है अपना नाम आया माल देख। मैं आपको अपने छोटे से वाक्या बयान करना चाहता हूँ, ये जब इराक की दूसरी लड़ाई हुई मैं कश्मीर हाउस में था इस्लामाबाद, मेरे दोस्त फोत हो गए आशमी साहब, उनको मैंने कहा कि आपको कुछ अरबी आती है तो ये अल जजीरा पर जो कुछ हो रहा है ये आप मुझे समझाते जाएं। वो एक देखा कि एक औरत थी खातून, उसके हाथ में उसके बच्चे की लाश थी तो वो रसुल्ला का नाम लेकर कह रही थी कि मोहम्मद तू किधर है। अच्छा मेरे पर ऐसा कुछ का असर हुआ, मैंने कहा ये क्या है, ये पता नहीं ये जो हम पढ़ते हैं हमारा अकीदा दुरुस्त भी है कि नहीं है, मार मार के हमारी सत्यनाश कर दिया अमरीका ने। वो रात को मेरा दिन इसी तरह इस गुमराही में गुजर गया। सुबह जुमा था, वो आए हमारे मिनिस्टर साहब को वजीर का, मैंने कहा निकलो बाहर मौलवी तक मेरे कमरे से, ये मुझे नहीं यकीन होता ये जो हम कहते हैं ये ठीक है ये नहीं। इस तरह गुजर गया मेरा दिन जालत में। अगले सुबह मैंने अखबार उठाया तो खाना काबा के इमाम साहब का बयान था कि इस जंग ने हमारे मुसलमानों के अकायद खतरे में डाल दिए, जिस अल्लाह की ताईद के हम मुंतजर हैं क्या हम वो काम करते भी हैं कि नहीं। मैं उसी वक्त उठा गया, नाया वजू किया, नफल पड़े अल्लाह में से माफ़ी मांगी, मैंने कहा या अल्लाह ये एक आध दिन जो है मेरी ज़िंदगी में से बात निकाल दे। बात यह हमारे देखे ना हम अल्लाह से फिर या अल्लाह में से जान छुड़ा हमारी इस हम पर रहम कर, वो करते गए हम। ये जो रमज़ान में हमने ये जो मुनाफाखोरी और ये जो आराम को उसको बढ़ाने के लिए जो काम किया, ये जो अभी फरमाया कि अल्लाह ने इसको जिसके पास दिया अल्लाह की मखलूक में करे खर्च, फलाई कामों में करे खर्च, मुनाफा ही मुनाफा उसके लिए। लेकिन जिसने रखा अल्लाह की राह में खर्च न किया फिर उसको गिरफ्त भी है। मैं उसमें पढ़ रहा था और फिर ये आजकल
बयान सुन रहा था थोड़ा सा कि रसूलल्लाह ने मस्जिद में मस्जिद नबी में फरमाया कि अल्लाह मियाँ तीन तरह के लोगों से क़यामत के दिन कोई गुफ्तगु नहीं करेगा। दो बातें तो अलग हैं, एक उन्होंने फरमाया, एक बात जो आपसे कहना चाहता हूँ कि जो ये नेकी करेगा फिर उसको जितलाएगा भी। सवाब परेशान हो गए ना, यार रसूलल्लाह जल्दी बताइए कि हमें से तो नहीं है कोई। वो ये जो प्रोग्राम आते हैं ना, मैंने सच्ची बात, मैं मेरा क्यों कोई करेगा, मेरा मालिक मेरा अल्लाह है, मुझे किसी को कोई फिक्र नहीं है। आज होगा कल वो नहीं हो, इधर से फुर्सत भी मुझे वो आ जाएगा, मलकल मौत इधर से उधर भी देता कि नहीं देता। मैंने वीरान इमरान खान साहब से कहा, मैं कहा वो बेनजीर साहब का नाम हो, वो मियाँ नवाज शरीफ का साहब का नाम, आपका नाम हो, ये सारे गलत हैं ये जो आप देते हैं, ये आपके कुछ ज़ात के पैसे हैं, आपके आपने कमाए हुए हैं ये पैसे। को क्या प्रोग्राम देता है, को क्या प्रोग्राम, क्यों जितलाते हैं आप, कोई नेकी नहीं है ये। वजीर आजम प्रोग्राम फलाना, फलाने का फलाना प्रोग्राम, ये नहीं आपके खाते में जाएगी, ये अल्लाह की नाराजगी का मुझे भाई जब ही जो कहा आपको मैंने, नहीं अल्लाह मियाँ कलाम करेगा उसने क़यामत के दिन। इसलिए आपसे ये बात गुजारिश करना चाहता हूँ, बात मेरी लंबी हो गई है, मुख्तसर में आपसे गुजारिश करना चाहता हूँ यही है कि ये मुनाफाखोरी ज़खीराबाज़ी न करें, बात मेरी लंबी हो गई है। इंशाल्लाह फिर जब यह है कि मौका मिला तो आपसे बात करूँगा। बाकी है कि हम मुसलमान हमें खूब नहीं खाना चाहिए, कमज़ोर न पड़े, गमज़दा न, परेशान न, मायूस न, गम न करे अल्लाह हमारे साथ। मैंने सिर्फ आखिरी बात ख़त्म करना चाहता हूँ, वज़ीर-ए-आज़म से कहा था मैंने, मैंने कहा अल्लाह ने इंसान को कमज़ोर पैदा किया है, हिर्स है, लालच है, फलां चीज़ है, फिर तकबर है उसमें, यह भी कमज़ोरियाँ हैं ना। तो मैंने कहा कि हमें जलजले का बड़ा तजुर्बा है, कोई पाकिस्तान में, मैंने कहा जी भूखा नहीं मरेगा, आपको गलत कहते हैं लोग कि जी भूख लोग भूखे मरने वाले हैं, ये मरने वाले हैं, ये जी खोलो खोलो, हम डरते थे कि खोलने से प्रॉब्लम ना पड़ जाए। मैं और सिंध का वजीर आला इसको एक दो और भी थे एक और, उनसे मैंने कहा कि जलजला आया, सौ मुल्क आए इधर हमारे लिए, हमारा हाथ इसी तरह रहा, ये सिर्फ अल्लाह का काम है कि जो ये राजक उसने ये अपने जिम्मे लिया हुआ, कोई नहीं कर सकता ये। मैंने कहा ये लालच है, ये आपने देखा वो असास प्रोग्राम में उर्दू का क्या अशर हुआ, एक औरत मर भी गई उधर, दुपट्टे उधर जा रहे हैं, पर्दा नहीं है, कुछ नहीं है, कहाँ नहीं है, 12,000 रुपये के लिए है, 12,000 रुपये के लिए ये वो कमजोरी है हमारी ईमान की, जिसमें हमारे लिए गुजारा नहीं है। तो ये मैं आपसे गुजारिश करना चाहता हूँ आपसे कि इस मसल को महफूज रखें, यहाँ उंगली ना उठे किसी की अल्लाह के घर की तरफ। देखिए ना, ये हमारे लिए, ये मैं समझता हूँ हमारा सीना शक मतलब हो गया, खाना काबा भी पा दो, मस्जिद नबी भी पा दो, अब जाकर खोला। मुझे अल्लाह ने मौका दिया, ये मैं पीछे गया था 3 दिन मसल से रियाज जाना, रसूलल्लाह के सराहने खड़े होकर मैं दुआ करता रहा, बंद थी वो जगह, नहीं मिला लोगों को मौका। खाना काबा में इधर से हम कहते हैं मुँह मेरा तरफ काबा शरीफ, आपने तस्वीर देखी होती है खाना काबा की, जब आप वहाँ खड़े होकर वो आपके सामने है, खाना काबा आपके सामने, उस नमाज का अल्लाह का घर आपके सामने। तो ये मेरी आपसे गुजारिश है, हाथ जोड़ कर कहता हूँ, लोगों को मुनाफाखोरी से मना करें, जो आपके पास है थोड़ा है ज़्यादा है अल्लाह की राह में खर्च करें, खामोशी के साथ, खामोशी के साथ खर्च करें। इसलिए कि अल्लाह ने इस हाथ को, इस हाथ से बरसर जो है ना वो बेहतर करार दिया, साथ लोगों के पर्दे रखे, सफ़ेद पोश कर,
ये तस्करा ही ना करें किसी के साथ। अल्लाह ने उसके बहुत आपके लिए बरकत रखी, बहुत कुछ आपके लिए रखा होगा। वो अल्लाह ने उसका उसका बहुत वसी है उसका सिलसिला, आप और मैं उसका अंदाजा ही नहीं कर सकते। यही मेरी आपसे गुजारिश थी कि अल्लाह ताला हमें जो हम कहते हैं इस पर अमल करने की तौफीक अदा करें, और अपने से पीछे वाले को देखें कि मेरे पास ये कपड़े हैं जिस पास नहीं है। एक हजरत आपसे गुजारिश करते लोगों से कहें और ना पहने इस दफा नए कपड़े, ईद पर तो क्या ईद नहीं होगी, क्या अल्लाह ताला ये हमारी इबादत को कबूल नहीं करेगा? मैं आपको कसम खा कर कहता हूं जिससे मुझे पैदा किया है, बहुत पुरानी बात है, ये इधर ये मदीना मार्केट में मौलवी मसूदी साहब की नई नई दुकान थी, सर जी को रोजे थे, मैं भी शायद 15-16 या 17 साल मेरी उम्र थी। वो दो बच्चियां नीचे खड़ी थी, दो बच्चों ने अच्छे कपड़े पहने थे, वो सर्दी से ठठरा रही थी, वो उनको देख रही थी उनके कपड़े, वो नीचे बाजार में खड़े। उसे मैंने कसम उठाई, मैंने कहा मैंने कपड़े नहीं पहने आज तक, मैंने कहा क्या फर्क पड़ता है, इधर बताएं लोगों को नहीं ले नहीं पहने यार नए कपड़े, ये आप अल्लाह की राह में खर्च करें उन लोगों के लिए जिनको जरूरत है इसकी, उसको दे देना जन्नत में अपने लिए खूबसूरत महलात की आपके लिए बशारत है, उसमें उधर नहीं जाना। ये मेरी आपसे गुजारिश है, शुक्रिया जो आपका। तू ही बुजुर्ग ऊपर कोई है तेरे आप कोई नहीं, तू रहमान भी है रहीम भी है, तेरी रहमत तेरी तमाम सिफात पर हावी है, तू कहार भी है जब्बार भी है, लेकिन तू तेरी रहमत के वसम पर हावी है तेरे अल्लाह, सारी कायनात की बादशाही से तेरी कोई नहीं है तेरे से, हम कमजोर हैं और तू ही ताकतवर हम इससे करार करते हैं, तेरे घर में बैठकर इससे करार करते हैं, हम तेरे आगे नातुआ और गुनाहगार बनते हैं अल्लाह, हम सिर्फ तेरी रहमत और तेरे फजल के तलबगार हैं, हमें माफ फरमा हमारे गुनाहों को माफ करना, तुझे तेरी रही का वास्ता हमें माफ फरमा, इस बात से हमारे सामने निजात दिलाई अल्लाह, हमें इस निजात हम जानते ये वाह हमारे गुना उतना फरमान को रखती जाए, तेरा कुरान वाजह करता है, खुली किताब है सब के लिए, उस कुरान के अंदर हर चीज उसमें दस्तियाब है, रसूलल्लाह की अपनी सीरत दस्तियाब है, सब चीजें उससे देखी जा सकती है, कोई भी छुपी हुई नहीं, जिसने कोई चीज मानी है उसके तमाम निशानियां मौजूद है, उसका अल्लाह ने आंखों का पर्दा डाल दिया और शायद कुछ कर रहा था, तो सरकार ने यूं हमारे दोनों पर पर्दा डाल दिया है, बोला हमने पाना तुझे तेरे बातों का वास्ता, तुझे अपने हबीब का वास्ता, या अल्लाह हमें माफ फरमा, हमारे गुनाह को माफ फरमा दे, हमारे जुर्मों को माफ फरमा दे, हमें इस अरमाई से या अल्लाह बारिश कर, तुझे तेरे भैया वलिया का वास्ता है, हमारे गुनाह को माफ फरमा, इस बुराई नफ्स को काबू कर, तू तू काबू कर, कोई नहीं हो तेरे को, तेरे रहे और भरोसे से हमारे गुनाह माफ फरमा, तू ऐसे तेरे खुदा, तू हमारे गुनाह को ना देख, अपने रहम को अपनी शांति कर दे, तो बड़ा से कितने लोग हैं यहाँ शिफा दे, मेरे भाई बहनों दरबार, हमारे भाई हमारे बहनें हमारी बेटियां हमारे बेटे हमारे बुजुर्ग
जो इस जानलेवा बस है इस दुनिया से शुरू हो गया। आपको पता है इन लोगों ने बारी चीजें बदल की थी जल्दी, यानी कहाँ कहाँ से लोग आए आपके और मेरे आपके लिए, उनको बख्शते उनको शादा कर दिया जाए जो दुनिया से शुरू हो गया। यादा ये जो सिंधे जो लोग सुंदर पार मशीन पुस्ता बरतानिया अमरीका जितर भी है दुनिया में जो लोग बीमार हैं शफा दे, और जो लोग अभी तक इस बीमारी से दफर दे यादा को दफन कर। आज हमारे भाई बेटे बेटियां इस मनुष्य लाइन में उतर रहे भारतीय अखबार के जगह के शिकार है पिछले 8.5 वर्ष। मैंने जिला साहब से कहा था पाकिस्तान कि पता थे कि आपकी चीखें निकल गई हैं, कभी देखा आपका क्या था, कभी उन्होंने गुजारे किए कभी ये दो ये दो, ये आपके सामने है जो लोग अपने अल्लाह पर ईमान रखते हैं किसी चीज का। ये मेरी बात याद रखते हिंदुस्तान के अंदर मुसलमानों के साथ जो खड़ा याद था दौड़ कर इस हिंदुस्तान के हुक्मरानों में नहीं है राय, इनको खड़े करके दुआ करके बर्बाद करे जो यहां के मुसलमान को जुल्म करते हैं हिंदुस्तान के अंदर या कश्मीर के अंदर। ज्यादा जिस जगह भी शाम में फलस्तीन में अफगानिस्तान में ईरान में लीबिया में जहां पर भी मुसलमान आज इतला के शिकार है आपस में बसरे पैगाम है कुछ भी तला है याल्ला उन पर अपना कर्म कर मजदूर हुई दे। मैं मुखैर अदालत से भी अपील करना चाहता हूँ आज खड़े इसको खुला करें अल्लाह की मखलूक के लिए आसानी पैदा करें। अल्लाह आपके बात में कोई कमी नहीं लाएगा, बल्ला में आप सकते तो फैजा में इजाफा करें, शर्त यह कि उसकी खुशनुदी मदे रखते आप अल्लाह की राम का कर रही है महीने याद हमें जखीरा बोलने से हमें मुनाफा खोने से हमें महफूज रखने में चाहिए। हमें अल्लाह में वो कह दें कि हम ये रोजे पूरे करें मुसलमान बरदुल्ला और ते उन लोगों की भलाई के लिए काम करें या अल्लाह हमारे दो दिलों में या अल्लाह हमारे दिल को साफ कर सैकल कर दे हमें गुनाह से दूर फरमा दे। इसी अखबार से मैं आपसे कहता हूँ कि सब लोग जाएं आमीन आमीन।